देखिए दोस्तों, ये हमारे पास में खेतान कंपनी का फर्राटा फैन है और ये रिपेयर के लिए आया है। दोस्तों, इसमें क्या प्रॉब्लम है, चलिए मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ। दोस्तों, मैंने इसको पावर में लगा लिया है और देखिए दोस्तों, इसमें यही प्रॉब्लम है कि ये आवाज बहुत ही ज्यादा कर रहा है। दोस्तों, आज हम लोग इसी को रिपेयर करेंगे और देखेंगे कि इसको कैसे रिपेयर करते हैं। दोस्तों, मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि आप वीडियो को पूरा जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो से दोस्तों आप इस तरह की प्रॉब्लम को रिपेयर करना सीख जाएंगे। चलिए दोस्तों, मैं फटाफट से इसको ओपन कर लेता हूं। दोस्तों, इसमें भी काफी चाल है और इस बेरिंग में भी। चलिए मैं दोनों बेरिंग एक एक करके निकाल लेता हूं। दोस्तों, बेरिंग निकल गया है और इस बेरिंग का जो नंबर है वो है 6202। चलिए अब हम दोस्तों क्या करते हैं कि ये वाला बेरिंग भी निकाल लेते हैं। दोस्तों, ये बेरिंग भी निकल गया है और इसका जो नंबर है वो है दोस्तों 629। तो चलिए हम क्या करते हैं, इसको भी निकाल लेते हैं। दोस्तों, इसके लिए हमें इस बड़े वाले की जरूरत नहीं है, इसमें हम निकालने के लिए छोटे वाले का यूज करेंगे। चलिए दोस्तों, अब इसको भी लगा लेता हूं। इसके लिए दोस्तों हमें यही करना है, इसका बीच वाला स्क्रू जो है वो थोड़ा ढीला कर देना है इस तरह से, ठीक है। और इसके बाद इस बीच वाले स्क्रू को इस पर रख देना है अच्छी तरह से और तीनों को इसमें फंसा देना है। और उसके बाद फिर इसको हाथ से टाइट कर देना है। देखिए दोस्तों, तीनों को अच्छी तरह से टाइट कर दिया है। अब दोस्तों, अब ये हमारे सही तरीके से फिक्स हो गया है। अब हमें इसे टाइट करते रहना है स्क्रू को, और ये बेरिंग जो है ये ऊपर को आ जाएगा। तो चलिए मैं फिलहाल इसको भी निकाल लेता हूं। दोस्तों, ये भी अलग हो गया है। चलिए अब हम इसमें नए बेरिंग बिठा लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये मैंने दोनों नए बेरिंग ले लिए हैं और अब मैं इसमें दोनों बेरिंग बिठा देता हूं। दोस्तों, इसके लिए आप ये ध्यान रखें, इस तरीके से बेरिंग रख के इस साइड में ही आपको चोट मारना है, यानी कि ठोकना या दबाना है, ठीक है। और इस बेरिंग को भी इसी साइड में आपको मारना है, अंदर की साइड जो होती है। बाहर की साइड में आप ठोकेंगे तो बेरिंग खराब हो सकता है। दोस्तों देखिए, मैंने इसमें बेरिंग दोनों लगा दिए हैं और दोस्तों ये बहुत ही अच्छी तरह से लगाए हैं। दोस्तों, अब मैं इसको फिट कर लेता हूं और उसके बाद इसको देखते हैं कि ये अब मोटर कैसी चलती है, इसमें आवाज होती है। दोस्तों, इसको अच्छी तरह से टाइट कर लिया है। चलिए अब हम इसको एक बार चेक करके देख लेते हैं कि अब ये मोटर कैसी चलती है। बहुत ही बढ़िया चल रही है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों, इस तरह से आप अपनी मोटर को चेक कर सकते हैं। देखिए आवाज़ इसका कितना कम हो गया है, ये बिल्कुल सुन चल रही है। दोस्तों, अगर हम इसमें ब्लेड लगा देंगे तो फिर इसकी ये मोटर की आवाज़ भी नहीं आएगी।